ਇਹ ਦੇਖੋ ਜੀ ਪੰਛੀ ਜਿਹੜਾ ਮੈਂ ਦੱਸ ਰਿਹਾ ਤੁਹਾਨੂੰ, ਹਾਂ ਦੇਖੋ ਆ ਗਿਆ ਇੱਥੇ। पत्थर के पिछे लुकिया हुआ है। हाँ एक गैलरी भी आ गई, देखो किन्ने तरह के पंछ मतलब बर्ड्स एनिमल्स इतने आने हैं। और देखो किन्नी सोहनी गैलरी है, दाना खा गई सारा। और देखो किन्ने अच्छे तरीके नाल खा रही है।